अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू अ वेरी ब्यूटीफुल डे। सो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के बारे में। तो आए डॉक्टर साहब से इसकी मेडिसिन के बारे में जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, खुश खांसी खुश खांसी के लिए एपिकॉक, ड्रोसरा, रियोमैक्स और सपुंजिया बेहतरीन मेडिसिन है। इस छोटी ताकत में आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ जस्टेशिया मदर टेंचर 1x 2x में और एफिड्रा मदर टेंचर 1x 2x। दोस्तों, कुछ मेडिसन पोटेंसी में अच्छा काम करती हैं, कुछ मेडिसन बायोकेमिक्स अच्छा काम करती हैं, कुछ मेडिसन 1x 2x 3x में अच्छा काम करती हैं। अगर रात को खुश खांसी ज़्यादा होती है, फिर आप काली फास, काली कार्ब इस्तेमाल कर सकते हैं छोटी ताकतों में सुबह दोपहर शाम। और लगातार खांसी इतनी हो रही है कि बात करना भी मुश्किल है, तो उसके लिए आप एग्नेशिया बड़ी ताकत में एक डोज दे दें। इंशाल्लाह 2-3 मिनट के अंदर अंदर रिलीफ मिल जाएगा। तो खुश खांसी में एपिकॉक, ड्रोसरा, रियोमैक्स, कालीफास, काली कार्ब, स्पुंजिया, एफिड्रा और जस्टेशिया मेडिसन बेहतरीन रिजल्ट की अमल हैं। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। उम्मीद है व्यूवर्स, आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आपने हमें कमेंट करके बताना है कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।